सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल सरकारी रिजल्ट। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आया हुआ है कि जो भी बिहार एसएससी का इंटर लेवल का एग्ज़ाम हुआ था उसका टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। तो आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले सरकारी रिजल्ट .com खोलते हैं। तो यहाँ पे खोलने के बाद में देखिए और इसमें एडमिट कार्ड वाले सेक्शन पे जाइए। वहाँ से देख सकते हैं आपको ये बिहार एसएससी 10+2 इंटर लेवल टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ से क्लिक करके स्क्रॉल डाउन कीजिए और देख सकते हैं आप यहाँ पे इसका जो भी है ये डाउनलोड टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड, ये यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आप रोल नंबर फिल कीजिए, साथ ही साथ डेट ऑफ बर्थ फिल कर दीजिए। उसके बाद में यहाँ पे कैप्चा फिल करके लॉगिन कीजिएगा तो आपका एडमिट कार्ड जो भी होगा डाउनलोड हो जाएगा। तो चलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।